तैयारी हो गई। चलो दोस्तों, आज मैं आपको गुलाब जामुन बनाना सिखाऊंगा। देखना चाहते हैं, इसलिए ये अच्छे से इसको
बन के तैयार हो चुका है। देखिए कितना परफेक्ट बना है। आप बनाइएगा तो थोड़ा इससे छोटा साइज कीजिएगा, क्योंकि बाद में मेरा बहुत ज़्यादा बड़ा हो चुका था। अब हम देखेंगे कढ़ाई में ऑयल गर्म हो चुका है बिल्कुल, और एक एक करके इसमें हम डालेंगे। ज़्यादा तेज होने से चलने लगेगा बाहर से और अंदर से कच्चा हो जाएगा, इसलिए मीडियम रखिए, जिससे वो धीरे धीरे पकेगा अंदर से।
अच्छे से चाशनी इसमें सोखे। जितना सोखेगा उतना ही सॉफ्ट और बड़ा साइज होगा। देखिए रगड़ा में फुल बना देखिए पूरा चाशनी अंदर तक जा चुका है। कितना यम्मी लग रहा है देखने में, और साइज भी देखिए कितना अच्छा एकदम सॉफ्ट हो चुका है। प्लीज़ आप लोग